क्या आपको कफ वाली खांसी से परेशानी है? मैं आपको एक चमत्कारी आयुर्वेदिक उपाय बताने जा रही हूँ। सरसों के बीज और शहद का यह संयोजन आपकी खांसी को दूर भगाएगा। बस कुछ सरसों के बीजों को पीसकर शहद में मिलाएं। इसे सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले लें। यह प्राकृतिक उपचार आपको तुरंत राहत देगा। याद रखें, निरंतरता इस उपाय की कुंजी है। क्या आप जानना चाहते हैं कि यह कैसे काम करता है? सरसों में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण और शहद की एंटीबैक्टीरियल शक्ति मिलकर आपके गले को आराम पहुंचाती है। आयुर्वेद की इस अद्भुत विधि को अपनाएं और स्वस्थ रहें। अधिक ऐसे नुस्खों के लिए हमारे चैनल को फॉलो करना न भूलें।